तो दोस्तों, आज मेरे पास इस शार्प का नोड आया है। देखिए इसमें सिस्टम क्या क्या है। एक देखिए 8 वोल्ट टू 40 वोल्ट में ये वर्क करता है। ठीक है, ये सबसे अच्छा नोड है, ये बढ़िया इसका सर्विस है। तो ये हमारे पास क्यों आया है, हम इसको लाइन देंगे। पहले लाइन देने के बाद हम इसको देखेंगे क्या प्रॉब्लम है। ठीक है, इसके लिए हमें देखिए इसमें लिखा हुआ है 8 वोल्ट टू 40 वोल्ट। ये नोड हमारा पीएसपी वे में चलेगा और पावर सप्लाई 40 वोल्ट का भी उसमें भी चलेगा। ठीक है, ये पीएसपी वे वर्क करता है। ठीक है, इसमें लिखा हुआ है देखिए 6 वोल्ट में भी चलेगा। अच्छे से दिखाई नहीं दे रहा है, मतलब ये इसका कलर जो है उठ गया है। देखिए स्क्रैच लगा है इसमें, कोई बात नहीं। हम इसको पहले लाइन देंगे, लाइन देने के बाद इसको देखेंगे ये ऑन होता है कि नहीं। तो पहले हमने ये देखिए एक पावर सप्लाई ले लिया। पावर सप्लाई से हम इसको पहले लाइन देंगे। ये हमने पावर सप्लाई का लाइन दे दिया। ये देखिए पावर सप्लाई का इंडिकेटर ग्लो हो गया। इसमें हमें कितना वोल्ट मिल रहा है इसको हम अभी दिखाते हैं। देखिए इसमें 34.92 मतलब 35 वोल्ट हमें इसमें मिल रहा है। ठीक है, तो इसको हम अभी सप्लाई देंगे। ये देखिए इसमें लिखा भी है 8 वोल्ट टू 40 वोल्ट, यहाँ पे हम दे सकते हैं। तो हमने ये 35 वोल्ट इसमें इन कर दिया। ये हमारा 35 वोल्ट इसमें चला गया, लेकिन ये ऑन नहीं हो रहा है। देखिए यहाँ पे ग्लो वाला लेवल इंडिकेटर है, यहाँ पे नहीं जल रहा है। यहाँ पे पावर इंडिकेटर है, ये भी नहीं जल रहा है। तो हम इसको खोलेंगे, खोलने के बाद मिलते हैं। देखिए हमने इसका सारा स्क्रू खोल दिया है। ये हमने इसका ओपन भी कर रहा हूँ। ये हमने इसका ओपन कर दिया। तो पहले इसका हम इंडिकेटर निकालेंगे। ये हमने इंडिकेटर इसका निकाल दिया। अभी हम देखेंगे इसमें जो फ्यूज़ लगा है, ये फ्यूज़ हमारा ठीक है कि नहीं। तो पहले हम फ्यूज़ खोलेंगे, हम चेक करेंगे। ये फ्यूज़ हमको दिखने में सही दिख रहा है, जला हुआ नहीं है। तो हम इसमें वोल्टेज चेक करेंगे। हमारा 35 वोल्ट हमने दिया था, इनपुट पे हमने 35 वोल्ट हमने इसमें दिया था। तो हमें 35 वोल्ट अंदर मिल रहा है कि नहीं इनपुट में। तो ये वाला इनपुट है, ये देखिए ये 34 वोल्ट हमें मिल रहा है। तो आउटपुट ये वाला है, देखिए यहाँ पे 34 वोल्ट, मतलब ये फ्यूज़ हमारा बराबर काम कर रहा है। तो हमारा यहाँ पे 2 वायर है। देखिए एक येलो वायर है, एक ग्रीन वायर है। तो ये ग्रीन वायर उस साइड से निकलेगा। तो हमें ग्रीन वायर, ये देखिए ये ग्रीन वायर यहाँ से निकला, उधर से निकल करके इधर आकर लग गया। तो हम इस पे चेक करेंगे। ये हमारा देखिए यहाँ पे भी वोल्टेज है। तो यहाँ पे वोल्टेज है, तो इस पॉइंट पे यहाँ से एक डायोड है। देखिए यहाँ पे एक डायोड है, ये डायोड से भी हमें वोल्टेज मिल रहा है। ठीक है, ये हमारा इनपुट है। ठीक है, तो इनपुट हमें यहाँ से एक जंपर है। देखिए यहाँ से एक जंपर है, ये वाला, यहाँ पे भी 35 वोल्ट मिल रहा है। तो यहाँ से जा कर के इस पॉइंट पे हमें आईसी का इस पॉइंट पे हमें वोल्टेज मिलना चाहिए। ये देखिए यहाँ पे भी वोल्टेज है। तो हम थोड़ा जूम करके दिखाते हैं आपको। मीटर थोड़ा ऊपर ले लेते हैं, तभी आपको अच्छे से दिखाई देगा। ये हमने ग्राउंड पकड़ लिया। इस पॉइंट पे हमें देखिए मीटर की तरफ देखिए 34 वोल्ट हमें मिल रहा है। ठीक है, तो ये हमारा हो गया। और आईसी का जो दूसरा पॉइंट है, इस पर भी चेक कर रहेंगे। ये देखिए यहाँ पे कोई वोल्टेज नहीं है, कोई वोल्टेज नहीं है। ये हमारा ग्राउंड है। तो ये हमारा आईसी ख़राब है। तो आईसी हम ये रेगुलेटर हमारे पास अगर नहीं होता, अगर नहीं है तो क्या करेंगे। इसमें देखिए इसमें नंबर भी इसका मिटा दिया हुआ है। देखिए
इसमें नंबर भी नहीं है। तो हम जूम आउट करते हैं। देखिए दोस्तों, इसमें कोई नंबर भी नहीं है। देखिए, इसका नंबर कंपनी वाला पूरा मिटा दिया है। ठीक है, तो हम क्या करेंगे, इसमें नंबर इसका मिटा दिया है। देखिए, ठीक है, तो हम इसको अभी रिमूव करेंगे। तो हम लगाएंगे क्या? तो हमारे पास तो 5 पिन का ये मार्केट में अगर मिलता है तो देखेंगे, अगर नहीं मिले तो क्या कर सकते हैं, अभी हम दूसरा चीज़ लगाएंगे। तो आप हमारे चैनल पे बने रहिए और देखेंगे हम इसके बदले हम क्या लगाते हैं और इसको कैसे इसका वर्क कराते हैं। ठीक है, हम आज नया चीज़ आपको दिखाएंगे, तो आप चैनल पे बने रहिए। क्या लगाने वाले हैं हम आपको दिखाएंगे। पहले हम क्या लगाएंगे उसको निकाल लेते हैं। पहले हम इसको रिमूव करना होगा, हमें इसको रिमूव कर लेते हैं पहले। देखिए दोस्तों, हमने इसको रिमूव कर दिया। देखिए, इसमें कंपनी वाला नंबर इसका उठा दिया है, घिस के नंबर इसका निकाल दिया। देखिए, ये हमने इसको LM को निकाल लिया है। तो ये LM की जगह हम क्या लगाएंगे, इसको हम साइड में रख देते हैं क्योंकि ये ख़राब है। हम अभी दूसरा चीज़ लगाएंगे क्योंकि ये 40 वोल्ट में भी 40 वोल्ट में भी चलना चाहिए और 12 वोल्ट में भी चलना चाहिए। ठीक है, तो हम 12 वोल्ट इसमें इन करेंगे तो भी चलेगा। अगर हम 12 वोल्ट का LM भी लगा देंगे तो भी चलेगा, लेकिन सिर्फ 12 वोल्ट में चलने से नहीं होगा, ये 40 वोल्ट में भी चलना चाहिए। ठीक है, तो हम इसके लिए हमने एक जुगाड़ लगाया है, इसको हम देखेंगे। पहले हम इसको कनेक्शन कर लेते हैं, आपको दिखाएंगे कैसे कैसे कनेक्शन हम कर लेंगे। ठीक है, तो आप बने रहिए। ये देखिए दोस्तों, हम बक कन्वर्टर लगाए हैं। ये देखिए, ये हमारा बक कन्वर्टर है। ये हमने मार्केट से परचेस किया है। तो इससे हम इसको चलाएंगे और कैसे कनेक्शन करते हैं और दिखाते हैं आपको। पहले हम इसका पॉजिटिव नेगेटिव सप्लाई कनेक्शन मैंने निकाल लिया। इसमें हम पहले सप्लाई देंगे और हमें वोल्टेज रेगुलेट करना होगा। हमें जितना भी वोल्टेज चाहिए हमको रेगुलेट करके इससे निकालना पड़ेगा। ठीक है, तो आप चैनल पे बने रहिए और देखते रहिए मेरे पास क्या क्या आइडिया है और क्या क्या काम करते हैं मैं। ठीक है, पहले हम इसका वोल्टेज चेक करेंगे, वोल्टेज रेगुलेट करेंगे कितना वोल्टेज हमें चाहिए और निकल कितना रहा है, ये हमें देखना होगा। तो हमें इनपुट कहाँ से मिला, ये हमारा इनपुट कनेक्शन है। ये हमारा इनपुट कनेक्शन है, ये हमारा नेगेटिव है और ये हमारा पॉजिटिव है। ये देखिए, ये हमने नेगेटिव पॉजिटिव कनेक्शन इसमें दे दिया। ठीक है, तो हम चेक करेंगे हमें कितना वोल्टेज इसमें आउटपुट हो रहा है और कितना इनपुट हो रहा है। ठीक है, ये हमारा पॉजिटिव है और ये हमारा नेगेटिव प्रोब है। दोनों को हम यहाँ पे लगा देंगे। इसके बाद हम मीटर में देखेंगे कितना वोल्टेज हमें मिल रहा है। पहले हम इसमें लाइन देते हैं। ये हमने लाइन दे दिया। ये देखिए, ये ऑन हो गया। ठीक है, ऑन हो गया तो हमें कितना वोल्टेज आउटपुट मिल रहा है हम इसको चेक करेंगे। देखिए, इसमें 14 वोल्ट हमें मिल रहा है। तो हमको 14 वोल्ट तो है नहीं चाहिए, हमको 14 वोल्ट नहीं चाहिए, तो हमें चाहिए 6 वोल्ट। तो 6 वोल्ट के लिए हमको ये जो प्रीसेट है इसको हमको एडजस्ट करना होगा।
देखिए ये वोल्टेज कम हो रहा है, देखिए मीटर की तरफ देखिए कम हो रहा है, कम हो रहा है। 6 वोल्ट हमें आ गया, हमें 5.8 वोल्ट चाहिए। ये हमें कितना वोल्ट मिल रहा है, अच्छे से प्रोब को पकड़ लेते हैं। पहले हम अच्छे से रेगुलेट कर लेते हैं। तो दोस्तों हमने इसका वोल्टेज रेगुलेट कर लिया है। देखिए 5.7 वोल्टेज हमें इसमें से निकल रहा है। तो हम 5.7 वोल्ट हम कहाँ देंगे, देखिए ये हमारा बक कन्वर्टर ये बढ़िया से चलेगा, कोई प्रॉब्लम नहीं देगा। तो हमें मॉडिफाई अभी कहाँ पे करना है हम आपको दिखाते हैं। ये बढ़िया सा सिस्टम मैंने निकाला है, जुगाड़ लगाया है, देखिए। तो हम पहले इसको लाइन बंद कर लेते हैं। ये हमने इसका लाइन बंद कर दिया, ये थोड़ी देर में बंद होने वाला है। ये देखिए ये बंद हो गया। अभी हम ये जो इसका आउटपुट कनेक्शन है, तो हम इस आउटपुट को हम कहाँ देने वाले हैं, देखिए। तो इसको तो पहले हमको प्लेस करना होगा, कहीं पे भी इसको प्लेस करना होगा। तो उसके लिए हमें यहाँ पे बिठाना होगा इसको अच्छे से। बिठाने के पहले हमको पहले क्या करना होगा, तो हमें डबल टेप का यूज़ करना होगा ताकि ये अच्छी तरह यहाँ पे बैठे रहे, ठीक है। तो डबल टेप हम कहीं पीछे इसको लगा देंगे। ये हमारा डबल टेप है, ये हमने इसका डबल टेप पीछे में चिपका दिया। तो यहाँ पे हमने इसको चिपका देंगे। ये देखिए हमने इसको चिपका दिया, ये हिलने वाला नहीं है। तो हमारा जो ये कनेक्शन है आउटपुट का, जिसमें से वोल्टेज निकल रहा है, तो इसको हम कहाँ देंगे आपको दिखाने वाले हैं। तो पहले इसको हम सोल्डरिंग कर लेते हैं। ये हमारा सोल्डर इधर है, हम सोल्डर को ढूंढ रहे थे। ये हमारा पॉजिटिव कनेक्शन है। तो पॉजिटिव हम कहाँ देने वाले हैं दोस्तों, देखिए ध्यान से देखिएगा। तो ये हमारा पॉजिटिव कनेक्शन है, ये हमारा पॉजिटिव कनेक्शन है, ठीक है। और ये हमारा नेगेटिव कनेक्शन है। ये हमने नेगेटिव कनेक्शन पॉजिटिव कनेक्शन दोनों को दे दिया। अभी हम चेक करने वाले हैं। तो दोस्तों हम अभी इसको चेक करने वाले हैं। हम इसको कैसे चेक करेंगे, देखिए ये हमने तो कनेक्शन कर दिया, ठीक है। कहाँ पे कनेक्शन किया आप देख सकते हो, ठीक है। ये देखिए ये इसका पॉजिटिव वाला नेगेटिव वाला कनेक्शन है।
जो इसमें कैपेसिटर लगा हुआ है, ये देखिए, ये तो एक मेन फ़िल्टर है जो हमें 40 वोल्ट इस फ़िल्टर में मिलता है, और इसमें हमें 6 वोल्ट देना पड़ता है, 6 या 8.2 वोल्ट इसमें देना पड़ता है, मतलब 5.8 वोल्ट इसमें देना पड़ता है, सॉरी 5.8 वोल्ट इसमें देना पड़ता है। ठीक है, तो हम अभी ये हमारा डिस्प्ले अलग कर लिया, अभी हम लाइन देंगे, देखते हैं। ये देखिए, ये बढ़िया से ऑन हो गया। ठीक है, तो हम ये भी इसमें अभी क्या करना होगा, अभी हम इसमें पेस्ट कोट लगाएंगे। पेस्ट कोट लगाने के बाद हम देखेंगे ये हमारा सिग्नल लेवल कितना दिखा रहा है। तो पहले हम इसको डिस्प्ले को अच्छी तरह से यहाँ पे फिट कर लेते हैं, नहीं तो कहीं पे शॉर्ट हो सकता है। तो इसके लिए हमें पेस्ट कोट चाहिए होगा। तो पेस्ट कोट हम, ये हमारा पेस्ट कोट है, ये हमारा पेस्ट कोट है। तो इस पेस्ट कोट को हम यहाँ पे लगा देंगे और देखेंगे, ये देखिए, थोड़ा साफ कर लेते हैं। देखिए, ये -6 हमें बता रहा है, मतलब जितना इस पेस्ट कोट में इसका पावर आएगा उतना ही दिखाएगा ना। तो ठीक है, ये हमें कितना भी बता रहा है, देखिए -6 हमें बता रहा है। तो अगर हमारा यहाँ पे पेस्ट कोट पे अगर हमारा गेन कम है, इनपुट पे हमें गेन कम मिल रहा है, तो यहाँ पे भी कम ही दिखाएगा। अगर ज़्यादा मिल रहा है तो ज़्यादा ही दिखाएगा। देखिए, ये हमें -6 बता रहा है। ठीक है, तो इसके लिए हमें अभी इसको चेक करना होगा, इसमें पिक्चर आता है कि नहीं। तो पिक्चर आने के लिए हमको चाहिए एक सेटअप बॉक्स। तो सेटअप बॉक्स हम लगाएंगे इसमें, और इसमें हम PSP भी चलाएंगे, PSP लगा कर भी चलाएंगे। तो हम पहले PSP निकाल लेते हैं। ये देखिए, हमने PSP ले लिया। तो इसमें 12 वोल्ट का PSP है, देखिए इसमें मार्क किया हुआ है, ये 12 वोल्ट का PSP है। तो ये वाला जाएगा सेटअप बॉक्स में और ये वाला जाएगा नोड में। ठीक है, तो हम पहले इस पावर सप्लाई जो है इसको बंद कर लेते हैं। ये हमने पावर सप्लाई का लाइन खोल दिया, क्योंकि हमने पावर सप्लाई में हमने वोल्टेज इसको देख लिया। ठीक है, तो हम इसको इधर का जो फ्यूज़ है, इधर में देखना पड़ेगा एक फ्यूज़ है कि नहीं। इसमें फ्यूज़ नहीं है, तो यहाँ का इधर का फ्यूज़ हम उधर लगा देंगे, क्योंकि PSP में इधर फ्यूज़ लगता है। ठीक है, आउटपुट या 1 या 2 में फ्यूज़ लगता है, जिससे भी आप कनेक्शन दोगे वहाँ पे आपको फ्यूज़ लगाना होगा। ठीक है, तो हम पहले हमारा PSP का ये इसका केबल है, इसका सेटअप बॉक्स है, हम इसमें लगाया था 2 नंबर में। हम 2 नंबर में ये PSP का कनेक्शन कर दिया। देखिए, ये 2 नंबर है, 2 नंबर में हमने PSP का कनेक्शन कर दिया, 2 नंबर में फ्यूज़ लगा दिया। ठीक है, तो अभी हम एडाप्टर लगाएंगे। ये हमारा सेटअप बॉक्स है, तो सेटअप बॉक्स को हम पावर दे देंगे। ये हमने सेटअप बॉक्स का पावर कनेक्शन कर दिया। तो अभी हमें एडाप्टर चाहिए होगा PSP के लिए। ये हमने ये देखिए, ये PSP शो कर रहा है और ये हमारा नोड भी ऑन हो गया। ठीक है, तो हम सेटअप बॉक्स में कनेक्शन कर दिया। ये हमारा सेटअप बॉक्स में कनेक्शन हो गया। अभी हम टीवी लगाने वाले हैं, जो हमारे पास छोटा सा एक टीवी है, उसको हम लगाएंगे। हम आपको दिखाते हैं पिक्चर। ये देखिए, ये छोटा वाला टीवी है हमारे पास,
इस टीवी को हम यहाँ पे लगाएंगे। लगाने के बाद आपको पिक्चर दिखाते हैं। पहले हम टीवी को ऑन कर लेते हैं। तो दोस्तों हमने देखिए टीवी लगा दिया। ये हमारा नोड भी देखिए, ये देखिए ये नोड हमारा -4 निकल रहा है। मतलब इसको थोड़ा साफ़ कर देने से, ये पेस्ट कोड को हमने थोड़ा साफ़ कर लिया, उसके वजह से हमें ये आया -4 आया। ठीक है, ये देखिए इसका पिक्चर भी बढ़िया से चल रहा है। ये देखिए छोटा वाला टीवी है मेरा। हम इसमें हम चेक करते हैं। देखिए ये हमारा पिक्चर बढ़िया से चल रहा है। और हम इसका मिरर भी चेक कराते हैं। देखिए इसका मिरर 25 dB हमें दिखा रहा है। ठीक है, तो ये छोटा वाला टीवी है, इसमें पिक्चर थोड़ा ठीक नहीं आएगा, वो थोड़ा एडजस्ट करते हैं। दोस्तों इसमें जो हमने बक कन्वर्टर लगाया उसका लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, जिसको चाहिए मंगा सकते हैं। ठीक है, देखिए हमने इसको अच्छे से एडजस्ट कर दिया। ये हमारा नोट देखिए बराबर वर्क कर रहा है, ओके है। और ये हमारा टीवी भी बढ़िया से चल रहा है। हम इसका सिग्नल निकाल लेते हैं। ये देखिए पिक्चर में कोई डिस्टर्बेंस नहीं है, बढ़िया से वर्क कर रहा है। देखिए ये छोटा टीवी है ना, चाइनीज़ टीवी है, तो हमने इसको, ये दूसरा चीज़ था, हमने इसको टीवी बना लिया ताकि हमें काम करने में आसानी हो, टेस्ट करने में आसानी हो, इसीलिए हमने इसको बना लिया। ठीक है, देखिए हमने इसको बक कन्वर्टर लगा करके नोट को चला दिया है। ये हमने कैसा जुगाड़ लगा दिया। देखिए अगर ये किसी को समझ में नहीं आ रहा है कनेक्शन, मेरे को कमेंट कर सकते हैं, कमेंट पे मैं बता दूंगा तो हमने इसको कैसे कनेक्शन किया, कैसे हमने इसको चलाने के काबिल किया। देखिए ये हमने बक कन्वर्टर कैसे लगाया। देखिए तो दोस्तों आपको एक नया चीज़ आपको दिखाते हैं। देखिए ये जो हमने एक्स्ट्रा वायर लगाया है, ये किस लिए लगाया हम आपको बताते हैं। मतलब ये देखिए हमने खोल दिया, इसको खोल दिया। ये क्यों लगाया है आपको दिखाते हैं। यहाँ से यहाँ तक रजिस्टर होता है, ठीक है, और यहाँ से यहाँ तक एक रजिस्टर होता है। तो हमें वोल्टेज इस पॉइंट पे मिल रहा है, हम आपको दिखाते हैं। तो हमें वोल्टेज मिल रहा है, हमने ग्राउंड पकड़ लिया। ये देखिए इस पॉइंट पे हमें वोल्टेज मिल रहा है 5.7 वोल्ट, लेकिन आईसी का इस पॉइंट पे हमें वोल्टेज नहीं मिल रहा है, इस पे भी नहीं, इसमें भी नहीं। तो हमें क्या प्रॉब्लम है इसमें। तो यहाँ पे जो रजिस्टर था वो किसी ने पहले से खोल के रखा हुआ है। हम पहले इसको स्क्रू खोल के आपको दिखाते हैं।
इसका सच्चाई का पता चलेगा। ये देखिए, ये सप्लाई का जीनर है, इसे इधर खुला हुआ है, देखिए ये ख़राब है। उसके बाद ये देखिए इधर ये रजिस्टर जला हुआ है, ठीक है। तो इसके वजह से हमें वोल्टेज इधर नहीं मिल रहा है। तो हमने क्या किया, वो रजिस्टर हम लगाने से भी चलेगा, नहीं लगाने भी तभी चलेगा। तो हमने यहाँ पे इसीलिए हमने जंपर वायर का यूज़ किया। तो हम पहले आपको दिखाते हैं हमने कैसे कनेक्शन किया। देखिए यहाँ पे एक लाइन होता है, यहाँ से जा कर के इधर एक जंपर निकलता है, इस पॉइंट पे निकलता है जंपर, ठीक है। तो इसी जंपर में वोल्टेज मिलना चाहिए और यहाँ पे वोल्टेज मिलना चाहिए। तो हमें यहाँ पे वोल्टेज नहीं मिल रहा है, इसीलिए हमको -6 दिखा रहा है। देखिए इसीलिए हमको -6 दिखा रहा है। अगर हम वोल्टेज देंगे तो -4 हो जाएगा। ये देखिए कोई वोल्टेज नहीं है, इस पे भी कोई वोल्टेज नहीं है। अगर इस पे वोल्टेज है, ठीक है, 5.7 वोल्ट। तो हमने क्या किया, देखिए एक वायर लिया, अभी देखिए पिक्चर भी नहीं आ रहा है, ये 200 लिखा आ रहा है, देखिए नो सिग्नल लिखा आ रहा है। तो हम इसमें क्या करेंगे, कनेक्शन देंगे, उसके बाद साथ साथ ही पिक्चर आ जाएगा, देखिएगा। ये हमने कनेक्शन कर दिया। अभी ये कनेक्शन हम इधर लगा देंगे तो ये देखिए पिक्चर हमारा चालू हो गया, ठीक है दोस्तों। किसी ने छेड़ा था, छेड़ने के बाद कनेक्शन खोल के रख दिया था, तो उसको समझ में नहीं आया तो क्या करे क्या ना करे, ठीक है। तो हमारे पास आया, हमने इसका सोल्यूशन निकाल दिया। ये हमारा बक कन्वर्टर बढ़िया से चलेगा, कोई हीट नहीं है, देखिए बढ़िया से चल रहा है। ये 40 वोल्ट में भी चलेगा और 12 वोल्ट में भी चलेगा, PSP से भी चलेगा। देखिए PSP से चल रहा है, ये देखिए ये हमने PSP का कनेक्शन करके रखा हुआ है, देखिए -4 लिखा रहा है, ठीक है दोस्तों। हमने देखिए कैसा जुगाड़ लगा दिया। नए नए चीज़ों को मेरे को जुगाड़ लगाना अच्छा लगता है, हम इसको जुगाड़ भी लगा सकते हैं। तो दोस्तों आज के लिए इतना ही। लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए मेरे चैनल को और मेरे चैनल से जुड़े रहिए। दोस्तों लाइक कीजिएगा, ज़रूर लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा, सब्सक्राइब कीजिएगा। थैंक यू।